ये हलकट, ये इधर हम दोनों काम कर रहे तो उधर चौकीदार की तरह चक्कर काट रहा है। अरे 20 लाख का इंतजार कर रहा हूँ। हाँ, वो 20 लाख के तेरे पास ऐसे चल के आने वाला है। ऐसे ही समझ लो। तो वो 20 लाख के पास टैक्सी रिक्शा का पैसा नहीं, जैसा चल के आएगा। मस्त जोक मारा, ये हंस रहे हलकट, हंस। बाबू भैया, एक आदमी आने वाला है, मस्त पैकी उसको मैंने बाटली में उतारा है। ये देवा, ये बाबा बाटली चीज